दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर स्वागत है आपका मेरी फेसबुक पे। और मैं हूँ अभी अपने गांव के ऊपर। हमारे यहाँ जो सड़क है ऊपर, यहाँ पे कोल के मंदिर, कोल कोल बोलते हैं यहाँ पे। कोल के नीचे आ रखा हूँ मैं। और मैं आ रखा हूँ अभी अम्मा के खेत में अपनी। और कल ही आया था मैं दिल्ली से, और दिल्ली से आने के बाद सीधा अभी मैं खेत में आया हूँ। खेत में आने का खास कारण है कि मेरे को चाहिए थोड़े से बैगन, और अम्मा ने बोला चलो मेरे पास हो रखे हैं बैगन, मेरे खेत में हो रखे हैं, तो वहाँ से देती हूँ तेरे को। तो मैं आ रखा हूँ यहाँ पे बैगन लेने। ये देखिएगा इस तरीके के और क्या बैगन। और ये है अम्मा जी, अम्मा को दिखाते हैं, आपसे मिलाते हैं। ये है हमारे गांव की अम्मा जी हमारी, ये हमारी बाकली की अम्मा जी हैं। और इस उम्र में भी ये जज्बा है अम्मा का कि देखो खेतों में आके काम कर रही हैं। और आप लोग होते दिल्ली में तो बोलते यार मेरे ये दर्द हो गया, वो दर्द हो गया, मैं चल नहीं पा रही हूँ। और अम्मा जी हैं जो लगी पड़ी हैं। तो अम्मा जी के हो रखे हैं बैगन के पेड़। अगर किसी को बैगन चाहिए तो अम्मा से संपर्क करो भाई, अम्मा बेच भी रही है बैगन, मात्र 30 रुपए किलो, ज़्यादा नहीं। ये देखिए, ये हो रखे हैं बैगन इधर हैं। ये देखिए बैगन दिख रहे हैं आपको, अंदर पूरे खेत में बैगन ही बैगन हो रखे हैं, कहीं भी देख लीजिए। ये अब बैगन जो है कोई खाते हैं, कोई लोग नहीं खाते हैं, क्योंकि कोई बोलते हैं ये थोड़ी बीमारी होती है, जिनसे कोई प्रॉब्लम हो जाती है, किसी को सूट करते हैं, किसी को नहीं करते। लेकिन ऐसे हो रखे हैं बैगन। तो आज थोड़े तोड़े जाएंगे और मम्मी आएगी तोड़ने। तो खेत का एक बार मुआयना करें तो ये देखिए, हर जगह बैगन के पेड़ और बैगन लदी पड़े हैं, फल ही फल हो रखे हैं। अगर यहाँ पे हमें बाज़ार मिल जाता तो बैगन कितने बाज़ार में चले जाते बिकने के लिए, लेकिन बाज़ार मिल नहीं पा रहा। और कुछ इस तरीके की अपनी यहाँ की खेती है, आपको पता ही है खेती कैसी है अपने यहाँ की, बढ़िया करके। ये देखिए हरियाली कैसी छा रखी है। और मौसम की बात की जाए तो मौसम हो रखा है काफ़ी सुहाना, बोले तो बादल लग रखे हैं आसमान में, और मस्त एक नंबर हो रखा है मौसम। और ये अपनी अम्मा की लौकी की बेल हो रखी है, लौकी भी लगी है, आपको लौकी भी दिखाएंगे अभी। ये देखिए आप, एक लौकी तो यहाँ पे हो रखी है। हाँ हाँ, ये बढ़िया है, ये भी अच्छी है। एक यहाँ पे और एक यहाँ पे और एक हो रही है यहाँ पे। ये देखिए, ये देखिए अम्मा जी, मैं ये जो बैगन ले जा रहा हूँ यहाँ से, ये जाएंगे, मैं मम्मी जाएगी मतलब मकोट, वो सामने आपको दिख रहा होगा जहाँ देखिए बघाड़, यहाँ। तो यहाँ जाएंगी सब्जी, क्योंकि वहाँ चल रही है अभी यात्रा, और यात्रा चल रही है। तो यात्रा में अम्मा ने बोला चलो ये बैगन, थोड़े से बैगन ले जाओ, कुछ ले जाओ, क्या बात अगर कोई खाए वहाँ तो अच्छी बात है। तो ये आ चुकी है मम्मी खेत में डंडी के साथ, बैगन और लौकी, अपनी देसी लौकी। तो ये देखिए गाइस, ऑर्गेनिक लौकी, बॉटल गॉड। वो कौन सा है ना, उलट ना यहाँ पे छोटे से वो खा लिया कम तक। तो 2 लौकी और क्या अम्मा तोड़ दी यहाँ पे बैगन। ये देखिए, ये अम्मा ने झर मना दिया यहाँ पे बैगन में। जनता पार्टी। ये देखिए बैगन और लौकी आज 25 जण जोड़ गई होती आज आनी से। मैं भाजी जाना में पर नहीं जुल मेरे पाटो बुझी को वो दादा तो भैया मैं क्यों जा रहा हूं फोटो खेलेगा। ये ऐसे हो रखे हैं बैगन बढ़िया वाले, ये देखिए कितने लटक रखे हैं।
अरे बुत ठीक रही पर खड़ी नहीं है। अरे जीव पा का भाग तला थे का भाग तला लागिल दो है जब अब न तरह मलगी पा 1.5 साल है कि मगे 1.5 साल हाँ पण ये कौन मन खो तो ये बा तो गाइस ये एक पेड़ की बट बैगन है इतने। आज फूल तो बहुत है। एक पेड़ पे इतने बैगन है। एक अच्छा बीच में पर तो ना छोड़ा मत फूल से ठुलो जो। ये देखिए अभी एक बैगन छोड़ दिया इसमें। ये एक नहीं 2 बैगन छोड़े हैं। दी छोड़ रही दी छोड़ रही हूँ ना भाई ना खाऊ ये ठीक था। साग जुगादी को तोड़। तो गाइस देखिए एक खेत से 2-4 वो थे उनसे इतनी पैदावार हो रही है। अगर इस खेत में पूरे बैगन ही होते तो कितने बैगन होते। अगर मार्केट मिल जाती अच्छी तो कितनी मार्केटिंग होती यहाँ पे, कितनी आइटम बिकती। ये उधर से अम्मा भी तोड़ रही है। तो दोस्तों इस तरीके से इतने बैगन हो रखे हैं कुछ खेती के और अम्मा ने इतने बैगन दिए हैं। अगर इतने बैगन अगर गांव में होते, दिल्ली में हो, शहर में होते तो नहीं भी होते तो ये 200-300 का आइटम है ये। लेकिन यहाँ पे जो है फ्री है, ऑफ कॉस्ट है, ऑर्गेनिक। मैं आ चुका हूँ ऊपर, मम्मी रहेगी नीचे, वो नहीं यहाँ दिख रही होंगी ऊपर। मैं रह रहा हूँ थोड़ी सी घास घर के लिए। और ये देखिए यहाँ पे मिर्च का खेत, ये ऐसी हो रखी खेती मस्त वाली। तो पहाड़ी अगर आदमी मेहनत करे क्या नहीं हो सकता उसके पास। और देखो मेरे को तो यहाँ पे रास्ता भी नहीं मिल रहा जाने के लिए। और यहाँ पे जो है कहीं चुआ हुआ है क्या, चुआ हुआ ही है कहीं। और मैं चलते जा रहा हूँ यहाँ से निकल के बाहर को। और मिर्च हो रखी है घंघोर। अगर ये पकती है गाइस तो टिपने वाले कौन कौन है कमेंट करना, क्योंकि टिपने की ज़रूरत है। ये देखिए। तो चलिए चलते हैं घर की ओर। तो आज के ब्लॉग में इतना ही शायद, क्योंकि आगे मैं जा रहा हूँ ऊपर अपनी शॉप की ओर, दुकान की ओर। थोड़ी मम्मी की तबीयत खराब थी तो मैं एक भैंस के लिए चारा लेने आया था खेत में। चारा लेके मैं भी जा रहा हूँ। और ये एक खेत ऐसा हो रखा है हमारा, ये धर्मा देवी चाची का हमारी। ओए होए, ये बंजर से ही लगा लो। और इस तरीके का खेत है, ऐसे रिस्क लेके चलना पड़ता है खेतों में। कोई पता नहीं नीचे क्या जानवर है। तो कैमरा भी काफ़ी शेक कर रहा होगा, पर क्या करें, घर को भी चलना है। तो गाइस चलते हैं यहाँ से घर की ओर। कभी हम इस ग्राउंड में कभी क्रिकेट खेला करते थे और आज ये ग्राउंड ऐसा हो रखा है, अपना कोल का खेत। तो चलिए चलते हैं फिर घर की ओर। अरे यार ये पन ग्राउंड कैसे, चलिए भाई चलते हैं।